हेलो गाइस, होम इलेक्ट्रॉनिक्स की और एक न्यू वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो ये है बोट ब्लूटूथ स्पीकर। तो इसका करने वाला हूँ आज एक तगड़ा वाला साउंड टेस्ट आउटडोर में। तो देख सकते हो ये आया था रिपेयर होने के लिए मेरे पास। तो इसमें चार्जिंग जैक का प्रॉब्लम था, वो प्रॉब्लम मैंने फिक्स कर दिया है। तो आज इसका एक असली टेस्ट मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ। वैसे यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोस मिल जाएंगे इसके साउंड टेस्ट के ऊपर में, लेकिन जब मैंने पर्सनली सुना तो भाई साहब मुझे गड़बड़ लग रहा है। तो वही जो है आपको मैं आज यहाँ पे पूरा रियल प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि गाइज ना तो ये कोई स्पॉन्सर वीडियो है ना ही मैं करता हूँ। तो हेडफोन लगा लीजिए बढ़िया से और मैं जो है स्टार्ट करता हूँ। डीजे संतोष डीजे संतोष डीजे maximum volume. डीजे बादल सौरांगड़ा। तो गाइस ये था इसका साउंड टेस्ट। तो अभी अगर साउंड क्वालिटी की बात करें तो इस रेंज में, इस प्राइस रेंज में जितने भी आते हैं या फिर इससे थोड़ी कम प्राइस रेंज में भी जो आते हैं, जैसे MG का हो गया, लैंडमार्क का हो गया और भी बहुत सारे ब्रांड हैं, तो सिमिलर साउंड करता है। ये भी कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको सुनने को नहीं मिलता है, ठीक। और बात करें गाइस इसकी लाउडनेस, तो अभी मैं जितना इसको प्ले किया और एक दिन से जितना मैं इसको सुन रहा हूँ, तो ऑनलाइन अगर मैं इसको प्ले करता हूँ यूट्यूब पे, तो लाउडनेस मुझे इतना खास कुछ लगा नहीं जितना कि वीडियोस में लोग बता रहे हैं। तो इतना लाउडनेस आपको इसमें सुनने को नहीं मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर आप डाउनलोडेड सॉन्ग प्ले करते हो अपनी मोबाइल की प्लेयर से, तब जो है आपको इसका लाउडनेस ठीक ठाक सुनने को मिल जाता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा यूट्यूब पे सॉन्ग सुनते हो
तो गाइस उस टाइम पे जो है इसको आपको अपने पास में रख के सुनना पड़ेगा। थोड़े से भी अगर दूर चले जाते हो तो इसका जो है साउंड कम हो जाता है, मतलब आपको कम सुनाई देने लगता है। और अगर आपका रूम बहुत बड़ा है तब भी दिक्कत है, लेकिन अगर छोटा रूम है तो ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होगी। और एक बात गाइस कि इसका जो वोकल है वो थोड़ा सा मुझे मोटा लगा, हैवी वोकल लगा। उसके अलावा तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको साउंड क्वालिटी में। और अगर कोई ये सोच रहा है कि इसको लेके पिकनिक पे निकल जाऊंगा तो ऐसा मत करना, आउटडोर पे इसका लाउडनेस इतना बढ़िया निकल के नहीं आएगा, ठीक। तो गाइस यही था मेरा ओपिनियन इसको लेकर के, इसका साउंड क्वालिटी लाउडनेस कैसा है। तो चलिए जल्दी मिलता हूँ किसी और नए प्रोडक्ट को लेकर के, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।